ऐसे है ना, जैसे ना पलाश से नहीं बंदे ने ऐसे पकड़ लिया होता है, हाँ इतनी मेरी दर्द रहती है हर वक्त। ऐसे ऐसे नीचे से ये साइड ऊंची है, ये साइड नीची है। ठीक हो गया। उसके बाद ये शोल्डर ऊंचा है पीछे की तरफ है, ये शोल्डर नीचे की तरफ ऐसे ही ठीक है। जिंदाबाद डॉक्टर साहब। ये कंधा नरम। हाँ बस वो डॉक्टर साहब। करके करें ज़रा। अच्छा इसका ये है, इसमें कमर पे जोर नहीं आता, लेकिन आप अब सही रुकू कर सकते हैं, आपको कोई मसला नहीं, नमाज आप सही पढ़ सकते हैं। ठीक है सर। एक ये हो गया।